ये नीम का पेड़ है, ये नीम का पेड़ है। इसमें ये जो होता है, ये डगाल देख रहे हो आप, ये ब्रश का काम करती है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। इसको तोड़ा, ये तोड़ लिया, ये जो है ये बबूल, ये सॉरी नीम का पेड़ है। ये ब्रश बन जाएगा, टूथ ब्रश। इसको आप इजीली यूज़ कर सकते हो।